तुमने सोचा जब हम छींकते हैं तो क्यों हमारी आंखें बंद हो जाती हैं? देखो, जब हम छींकते हैं तो हमारे शरीर में कई रोचक घटनाएं होती हैं। पहला, दिल की धड़कन का क्षणिक रुकना। ऐसा महसूस हो सकता है कि दिल रुक गया है, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं होता। छींक के दौरान छाती में दबाव बदलने से धड़कन की गति थोड़ी बदल सकती है। छींक की गति लगभग 100 किलोमीटर पर आवर तक हो सकती है और इससे हजारों छोटे कण हवा में फैलते हैं। छींक तब आती है जब नाक की नलिकाओं में जलन होती है, जो धूल या तेजी रोशनी के कारण हो सकती है। आँख आंखें बंद होना। छींकते समय आंखें खुली रखना लगभग असंभव है, क्योंकि मैं इसे आने वाली वीडियोस में बताऊंगा क्यों असंभव है। अगर आपको छींक के से जुड़े और जानकारी चाहिए तो कमेंट कीजिए। धन्यवाद।